तो दोस्तों ये है सोलर सेल पर चलने वाला एरोप्लेन। आप इसमें सफर कर सकते हो धरती को गंदा किए बिना, क्योंकि आपको इसमें फ्यूल डालने की जरूरत नहीं है। ये प्लेन बैटरी से चलता है और इसकी बैटरी विंग्स पर लगे सोलर पैनल से चार्ज होती है। इस तरह का इको फ्रेंडली एरोप्लेन बनाने के लिए जो बातिस कैलाजुले ने अपनी इंजीनियरिंग की नौकरी छोड़ दी और इसको बनाने के लिए उनको 3 साल लग गए। इस प्लेन को बनाने के लिए उन्होंने अपनी पूरी कमाई और पूरी सेविंग लगा दी और आज वो सक्सेस हो गए। आप भी कभी हार मत मानिए और ऐसे ही टेक से रिलेटेड वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।